हेलो एवरीवन, आई गेस मैं आप सभी को दिख रहा हूँगा गाइस। जहाँ तक मुझे लगता है, एक बार कमेंट कर दीजिएगा। लेट मी सी, एम आई विजिबल और नॉट एवरीवन? मुझे देखना ही चाहिए। मेरी आवाज़ आ रही है गाइस? मेरी आवाज़ आ रही है आप सभी को एक बार? एवरीवन, सो लेट मी सी दैट मेरी आवाज़ आपको आ रही है या नहीं। यस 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 यस, आई थिंक मैं आप सभी को ऑडिबल हूँ। प्लीज कंफर्म गाइज, एम आई ऑडिबल और नॉट? गेटिंग वॉइस एज वेल? हेलो एवरीवन, हाय दीपक, हाउ आर यू? सो लेट मी दीपक, सो गाइस वेलकम यू ऑल। दिस इज अग्निमित्र अमन। फाइन सर, ओके, दिस इज अग्निमित्र अमन। वॉट विल बी आई गाइडिंग यू टूडे? सो गाइज, दिस इज आइकॉनिक कैट 2021, वेर यू विल गेट पर्सनल मेंटर, टेस्ट एनालिसिस, उमेट्स प्रिपरेशन, ऑल बेनिफिट्स ऑफ प्लस इंक्लूडेड। And these are the mentor who will guide you. And these are the students who got 99.99 percentile this year. So you could be the next everyone. Then some of the batches are going on. You may enroll to this batch if you want. CAT bumper offer is going on guys for CAT 2021. If you'll go for 6 months, you'll get 1 month free. Then India's biggest scholarship test, as you all know, India's biggest scholarship test is going on. So everybody, you need to enroll it while the referral code is agni.yt. So always remember, the referral code is agni.yt. Anyone, whosoever wants to go for plus, anyone in the class wants to go for plus, they can use my referral code, that is agni.yt. Always remember guys, agni.yt is my referral code. Again, IPMAT, BBA, Hotel Management, all the courses are going on. You may enroll to this courses if you want. Then guys, Ask a Doubt is a new feature added on the app. You may download, if you may upload the question and then you can go for it. Aap fir ja sakte hain, okay? Now guys, let us start that what we are going to start. Let me introduce myself first everyone. Deepak, agar koi doubt hai to please poochhe. Deepak, you may ask your doubt. Chaliye. So guys, let me introduce myself first, that my name is Agnimitra Aman. I have scored 98.36 percentile in Quant and LRDI section. Quant and LRDI section, as my name is Agnimitra Aman. So guys, again, there is my, some of my flagship courses. I'll say the flagship because these are the flagship courses, okay? These are my flagship courses, everyone, which is going on. Course on QT for 2021. Aapki awaaz double aa rahi hai. Abhi to theek hai na, meri awaaz? Abhi theek hai, Deepak? Detailed course on coordinate geometry, and we have LRDI. The flagship program is LRDI with part 1. I have done with part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, we are, it is in public,
part 6 is in public. I hope you all are getting the point. Deepak, मुझे उम्मीद है कि तुम्हें समझ में आ रहा होगा. So anyone guys who wants to go for plus, first thing is that you can use the referral code agni.yt. पहला चीज़ ये है कि आपको referral code क्या use करना है, agni.yt. First thing क्या है guys? You need to use the referral code agni.yt. रेफरल कोड हमेशा आपने agni.yt यूज़ करना है. साथ ही साथ गाइज हम बहुत कुछ आज करेंगे. एज द क्लास इज ऑफ अरेंजमेंट इन लॉजिकल रीजनिंग, पहली क्लास हमारी ये है. तो चलिए गाइज ये हमारा इंट्रोडक्टरी क्लास होगा जहाँ पे हम लोग अरेंजमेंट इन लॉजिकल रीजनिंग करेंगे. सो गाइज लेट मी गिव यू सम अ ब्रीफ पार्ट. जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि कैट इज़ वन ऑफ द टफेस्ट एंट्रेंस एग्जाम, ओके, एंड द वेटेज ऑफ द डी एल एस सेक्शन इन द कैट इज क्लोज टू 1/3. ठीक है, नो फिक्स सिलेबस सबसे बड़ी बात है जो मैं हमेशा अपने सेशंस में कहता हूँ. अगर आपको कहीं फिक्स सिलेबस मिलता है तो एक ही एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे कोई फिक्स सिलेबस नहीं है. आप जितना ज़्यादा अगर लॉजिकल होंगे, जितना ज़्यादा गाइज यू विल बी लॉजिकल, यू विल गेट समथिंग आउट ऑफ इट, मतलब कुछ नया सीखेंगे आप. तो पहला चीज़ ये है कि आपने क्या होना है गाइज, पहला चीज़ ये है कि आपने यहाँ पे कोई फिक्स सिलेबस नहीं है. ठीक है, मैं पहले बता देता हूँ कि जो भी हम लोग करेंगे शुरुआत कहाँ से होनी चाहिए, कैसा होना चाहिए. इट टेस्ट्स योर स्पीड, डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी, इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा, ये सारी चीज़ें आपकी वो टेस्ट करता है. द कैट एग्जाम इज नोन फॉर हैविंग अ मीडियम टू टफ डी आई एल आर सेक्शन, जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि वो आप क्या टेस्ट करते हैं, वो मीडियम टू एडवांस लेवल आपका चेक करते हैं. वो कैसे आप कर रहे हो, क्या आपकी लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है, क्या नहीं है. देन गाइज बहुत सारी चीज़ें हैं जब आप किसी भी एल आर पोर्शन को जब आप करते हो, किसी भी एल आर पोर्शन को, तो एक चीज़ बहुत माइंड में रखना, वो कभी भी फिक्स पैटर्न से सवाल नहीं पूछते हैं. अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखें तो जैसे एक क्वेश्चन था प्रीवियस ईयर का 2017 का जो मैं बच्चों को सॉल्व करवा रहा था, वहाँ पे एक क्वेश्चन था गाइज कि आप क्वाइन पिकिंग वाला क्वेश्चन बताइए, एंड यू डिडंट फाइंड एनी सिलेबस एनी चैप्टर कि क्वाइन पिकिंग का कुछ चैप्टर है. अब क्वाइन पिकिंग का चैप्टर नहीं है. तो जितना आप एक्सपेरिमेंटल होंगे, जितना आपको डेटा फिक्स करना आएगा, जितना आपको डेटा के साथ खेलना आएगा, उतना आपका डी आई एल आर सेक्शन अच्छा होगा. इसके अलावा अगर कोई टिप है तो वो कुछ नहीं है. फॉर एग्जाम्पल कोई भी, जैसे मैं आपको गाइड कर रहा हूँ तो मैं एक सर्टेन पैटर्न लेके चलता हूँ कि अरेंजमेंट जो है वो आपको आना चाहिए. बिकॉज ऑलवेज रिमेंबर गाइज, अरेंजमेंट एक्ट एज अ टूल, ये हमेशा एक्ट एज अ टूल करता है. इससे कोई हार्ड एंड फास्ट सवाल नहीं आ जाएगा कि अरेंजमेंट से क्वेश्चन आ रहा है. तो मैं आपको वो करवाने की कोशिश करता हूँ, अरेंजमेंट के कुछ क्वेश्चन. चलिए देखते हैं. मेरी आवाज़ अब क्लियर है दीपक? उम्मीद करता हूँ मेरी आवाज़ अब बिल्कुल क्लियर होगी. सो गाइज चलिए चलते हैं. लेट अस स्टार्ट विथ सिटिंग अरेंजमेंट. जैसे पहला सवाल है अपना सिटिंग अरेंजमेंट का. ठीक है, चलिए मैं कराता हूँ आप सभी को. लेट अस सी गाइस. तो हमारा जो पहला टॉपिक है वो सेटिंग अरेंजमेंट है जिसकी आप क्लास में अभी आ रहे हैं. बहुत ध्यान से देखिएगा दैट हाउ वी कैन गो थ्रू दिस, कि कैसे हम लोग ये सेटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस कर सकते हैं. ओके, ये अगेन कह रहा हूँ, ये सब चैप्टर्स एज ए टूल वर्क करते हैं. कहीं पर आपको कैट में सेटिंग अरेंजमेंट का डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा. दिस कैट डजेंट आस्क सच काइंड ऑफ क्वेश्चन. कैट कभी ऐसे सवाल नहीं पूछता कि डायरेक्ट क्वेश्चन सेटिंग अरेंजमेंट का कैट पूछ देगा, कभी नहीं, नेवर. चलिए तो गाइस जैसे कि मैं आपको कुछ ब्रीफ कुछ आइडिया बता दूं, आइडिया जैसे कि हमारे पास कितने अरेंजमेंट होते हैं. पहला हमारे पास जो अरेंजमेंट है वो लीनियर है, फिर हमारे पास डबल लाइन अरेंजमेंट है, फिर हमारे पास सर्कुलर अरेंजमेंट है. दीज ऑल आर अरेंजमेंट, ये अरेंजमेंट हैं जो पॉसिबल हैं, जिसके बारे में आपको थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए, बेसिक नॉलेज. यू शुड हैव सम बेसिक नॉलेज. जैसे ऑल पीपल आर फेसिंग इन वन डायरेक्शन, फॉर एन एग्जाम्पल इफ दे आर फेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ, तो यू शुड नो कि इनका राइट कौन सा होता है, इनका लेफ्ट कौन सा होता है. ये आपको बिल्कुल आना चाहिए, ये बेसिक है. अगर वो टूवर्ड साउथ फेस कर रहे हैं तो उल्टा हो जाता है, जो आपका राइट यहाँ बना था वो लेफ्ट बन जाता है, जो लेफ्ट यहाँ बना था वो राइट बन जाता है. तो आपको ये आना चाहिए. सर्कुलर में आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई भी लोग सर्कल में बैठे हैं तो उनका टूवर्ड सेंटर, इफ़ यू आर फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर तो राइट और लेफ्ट कौन सा होता है. अवे फ्रॉम द सेंटर, जो जो उनका राइट था वो लेफ्ट हो जाता है, जो लेफ्ट था उनका राइट हो जाता है.
देन गाइज जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया है कि देखिए अगर वो सिंगल लाइन अरेंजमेंट है तो ये उनका लेफ्ट हो जाता है, ये उनका राइट हो जाता है। आई होप एवरीवन इज गेटिंग। एक लेफ्ट होता है, एक राइट राइट होता है, फिर गाइज अगेन यहाँ पे एक राइट होता है और एक लेफ्ट हो जाता है। आई गेस यू गाइज आर गेटिंग। ये टूवर्ड्स देखिए, ये नॉर्थ की तरफ फेस कर रहा है एन ओ आर, ये नॉर्थ की तरफ, ये साउथ की तरफ फेस कर रहा है। अगर आपको मेरी आवाज़ जा रही है तो प्लीज़ कमेंट करिएगा ताकि मैं सही से, मुझे लगे कि आप सभी को समझ में आ रहा है। ओके चलिए आगे चलते हैं। फिर गाइज लीनियर अरेंजमेंट होता है। लीनियर अरेंजमेंट ऑफन आस्ट कि एक ही लाइन में लोग बैठे हैं और वहाँ पूछ देंगे कि दे आर फेसिंग साउथ, फिर पूछ देंगे दे आर फेसिंग नॉर्थ। तो एज पर द कन्वीनियंट वो आपसे सवाल करते हैं कि अच्छा नॉर्थ कौन फेस कर रहा है, अच्छा साउथ कौन फेस कर रहा है, अच्छा इस साइड कौन फेस कर रहा है, अच्छा उस साइड कौन फेस कर रहा है। तो ये सब सवाल है। सर्कुलर में देखिए, नाउ सी दिस पॉइंट, दे आर फेसिंग टुवर्ड्स द सेंटर ना, ये सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं। देखिए ये देखिए आउटसाइड फेस कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे आपको दोनों दिखेगा, दोनों यहाँ पे आपको टुवर्ड्स द सेंटर भी मिल रहा है, यहाँ पे आउटसाइड ऑफ सेंटर भी मिल रहा है। सो सच काइंड ऑफ क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड। ओके आई होप यू गाइज आर गेटिंग दिस। कई सारे आपको इस तरह के फिगर्स भी मिलेंगे क्लोज्ड फिगर्स में, तो घबराना नहीं है। अगेन यहाँ पे एक ही लॉजिक काम करता है कि आप टूवर्ड द सेंटर हैं। अगर आप टूवर्ड द सेंटर हैं तो आपको अपना राइट और लेफ्ट पता होना चाहिए। अगर आप अवे फ्रॉम द सेंटर हैं तब भी आपको अपना राइट राइट और लेफ्ट पता होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से दीज आर वेरी ईजी थिंग्स दैट वी ऑल शुड नो। देन गाइज अभी यहाँ से अपन लोग प्रॉब्लम शुरू करेंगे। वट विल डू, विल स्टार्ट सॉल्विंग प्रॉब्लम। आई थिंक दीपक एम आई ऑडिबल टू यू एज वेल। तो अगर मैं यहाँ से प्रॉब्लम शुरू करूँगा तो गाइज पहला प्रॉब्लम मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ। लेट अस स्टार्ट डूइंग दिस प्रॉब्लम एवरी वन। ओके नाउ सी गाइज, ये प्रॉब्लम बेसिकली नहीं है, प्रॉब्लम हमारे पास जो सिटिंग का है वो ये है। दिस इज द प्रॉब्लम। ओके ये प्रॉब्लम है, 10 पर्सन आर सिटिंग इन टू पैरेलल रोज। फर्स्ट थिंग, 10 पर्सन आर सिटिंग इन टू पैरेलल रोज कंटेनिंग 5 पर्सन ईच इन सच अ वे दैट देयर इज एन इक्वल डिस्टेंस बिटवीन एडजेसेंट पर्सन। मतलब कुछ इस तरह का फिगर बनेगा अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ गाइज, कुछ इस तरीके का फिगर बनेगा एवरीवन। ठीक है देखिए, दो रो है, दिस इज रो वन, दिस इज रो वन एंड दिस इज रो टू। आई होप यू ऑल आर गेटिंग। एक रो वन है और एक रो टू है ना। एक आपको रो वन दिखाई दे रहा होगा, एक आपको रो टू दिखाई दे रहा होगा, एक आपको रो वन दिखाई दे रहा होगा, एक रो टू दिखाई दे रहा होगा। इन फर्स्ट रो ए बी सी डी, इस वाले रो में ए बी सी डी ई आर सिटिंग। इस वाले रो में इफ यू कैन सी दिस वाला रो, पी क्यू आर एस टी आर सिटिंग। सो कुछ ऐसे ही हमें इस पजल को स्टार्ट लेना है। आई गेस यू ऑल आर डूइंग गाइज। ओके यहाँ ये हमारा राइट और लेफ्ट है गाइज, ये हमारा राइट और लेफ्ट है। उम्मीद करता हूँ पजल आपको बिल्कुल प्रॉपरली दिख रहा होगा। चलिए अब यहाँ से शुरू करते हैं। ओके लेट मी स्टार्ट गाइज फ्रॉम दिस पार्ट, यहाँ से शुरू करते हैं। सो लेट अस स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट पॉइंट। ये हमें पता होना चाहिए कि ये हमारा ए बी सी डी एंड ई है, ये हमारा गाइज पी क्यू आर एस एंड टी है, ये हमें पता है। ओके लेट अस स्टार्ट डूइंग दिस। सो From the first point, therefore, in the all the given sitting arrangement, each member seated in a row facing another member of the line of the other row, S sits third to the left of P. Now see, third to the left of P. If P is here, A faces immediate neighbor of S, C sits second to the right of A, only one person sits between B and D, and Q and T are immediate neighbors. कहीं ना कहीं I need to assume, कहीं ना कहीं मुझे assumption लेना ही पड़ेगा. So guys, if P is here, left, this one is left. So guys, S will be first, second, third. S will be here, guys. Okay, now is it clear? So P or S set ho gaya. A faces an immediate neighbor of S. So A. Then guys, A would be in two positions. A kahan hoga? A will be in two position. Okay. A jo hai, do position mein hoga aapke liye. Ek minute, let me erase the point.
एक तो ए यहाँ हो सकता है या ए यहाँ हो सकता है, देयर कैन बी टू पॉसिबल वेज ऑफ ए. ओके नाउ सी, ए फेसेस इमीडिएट नेबर ऑफ एस, ए फेसेस इमीडिएट नेबर ऑफ एस, तो दो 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 जगह है. नाउ सी सिट्स सेकेंड टू द राइट ऑफ आर, ए सी सिट्स सेकेंड टू द राइट ऑफ ए. इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सी दिस लाइन, सी सिट्स सेकेंड टू द राइट ऑफ ए. सी जो है वो सेकेंड टू द राइट ऑफ ए है. सो गाइज फॉर एग्जाम्पल इफ आई मेक सिट हेयर सी, देन ए वुड बी एट दिस साइड. यहाँ से तो हो ही नहीं पाएगा राइट, तो एक जो चीज़ कन्फर्म हो गया, वन थिंग इज कन्फर्म दैट माई ए पोजिशन इज फिक्सड फॉर दिस इंस्टेंट, ए इज फिक्सड एंड सी वुड बी देयर. ओके नाउ लेट अस स्टार्ट फिलिंग अप अदर पार्ट, लेट अस स्टार्ट फिलिंग अदर पार्ट. ओके ओनली वन पर्सन सिट बिटवीन बी एंड डी, ओनली वन पर्सन सिट बिटवीन बी एंड डी. ओके क्यू एंड टी आर इमीडिएट नेबर्स, सो गाइज क्यू एंड टी आर इमीडिएट नेबर्स एवरी वन, क्यू एंड टी आर इमीडिएट नेबर्स. सो सी वन थिंग इज देयर दैट इफ आई प्लेस आर, लेट मी क्लियर, अगर मैं यहाँ पे एक मिनट गाइज थोड़ा सा ये रिटन लिखने में दिक्कत है, इफ आई प्लेस आर हेयर, एक मिनट रुक जाना, थोड़ा सा स्लाइड चेंज हो जा रहा है खुद ब खुद, वन मिनट प्लीज वेट गाइज, थोड़ा स्लाइड जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जा रहा है एवरी वन, लेट मी मेक दिस. ओके स्लाइड थोड़ा चेंज है. एग्जैक्टली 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 वेरी गुड, वेट अ मिनट, आई एम जस्ट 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 आई एम राइटिंग. ओके ओके एक मिनट एक मिनट, यस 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 दीपक थोड़ा सा स्लाइड में दिक्कत आ जा रहा है, एक मिनट दीपक दोबारा ट्राई करते हैं. ओके इज इट राइट, इज इट राइट दीपक, प्लीज वेट, थोड़ा सा इशू हो गया था, थोड़ा सा इशू हो गया था. ओके स्लाइड अपने आप चेंज हो जा रहा था, दैट इज आई. ओके सो गाइज वन थिंग इज क्लियर, दीपक दीपक नाउ एम आई ऑडिबल एंड विजिबल, प्लीज से. ओके नाउ सी Now see, if P is here, okay, then S would be here, as I have said, and I have marked A as this side, मैंने A side पे mark किया, then C would be here, ना, C would be here, यही थोड़ा change हो जा रहा था, if I am right, okay दीपक, यही थोड़ा change हो रहा था, because slide change हो जा रहा था, दीपक ये सही है, slide थोड़ा change हो जा रहा था, ठीक है, okay. Now see guys, only one person, yes Salish Bill, how are you? Now only one person sit between B and D. So one person sit between B and D. So see B can be here and D can be here. So B can be here and D can be here guys. Both the places are there. Okay. So if I placed here C, B, D, A, B, D, then one place is left. It is E here. Now is it right everyone? Now Q and T are immediate neighbors. So guys, Q and T are immediate neighbor. If I place Q here and T here, immediate neighbor, T here, then Q here, immediate neighbor. Only one thing is left, that is R would be here. R would be. Okay, now let us cross check. Only one person Q and T here. T does not face A. So guys, T does not face A. Then it is confirmed. Let me change the marker. Yahan pe confirm hai. कि T does not face A, then at this point Q will come. If this point Q will come, then it is confirmed at this point, then T will come. At this point T will come. Okay, now it is completed from this line. T does not face A. Okay, now see, can I fix position of B and D also? Okay, let us see. C sits second to the right of A. Only one person sit between B and D. So guys, any of the logic that C S sits third to the left of P, A faces an immediate neighbor of S, A faces immediate neighbor of A, only one person sit between B and D, Q and T, T does not face A and B both,
So guys, T does not face A and B both. So T is not facing A and T is not facing B also. So from this point, let me change the marker. यहाँ पे भी T वाला ही आपको logically answer सही दे सकता है. अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा गाइस, दिस वन वुड बी डी बिकॉज टी बी को भी फेस नहीं कर रहा है एंड दिस वन वुड बी बी. आई गेस दिस इज कंप्लीटेड एवरीवन, दिस इज कंप्लीटेड एवरीवन, इज इट राइट गाइस? प्लीज कमेंट, आई थिंक इज इट विजिबल टू एवरीवन, I think is it visible to everyone? चलिए आगे चलिए, आगे चलते हैं. Now let us see. So this was the exact puzzle which we have made. ये exact puzzle है जो हमने बनाया अभी. C B A D E. Now see. We made C B A D N E. Then at the last we have made R S Q. T and P. What we have made? We have made R, S, Q, T and P. Okay. Now let us look over the question. How many person are seated between B and E? B and E के बीच में कितने लोग बैठ रहे हैं? So guys, two people are sitting between B and E. So is you can see A and D. So two people are sitting between A and D. Two people are sitting between A and D. Who among the following faces D? So guys, who faces the D everyone? Who faces that? T faces the D. So as you can see, T faces the D. Okay, is it clear now? Which of the following is true regarding Q? S sits on the immediate left of Q. Is it right? S sits on immediate left of Q. Yes, exactly. S sits, as you can see. As you can see, S sits on immediate left of Q. Is it right? Very good. Now, who among the following are sitting exactly in the middle of the row? Who is sitting exactly in the middle of the row? So, let me see. Exactly in the middle of the row. Guys, we are having two people sitting exactly middle of the row. A and Q. Total, we are having A and Q. Okay. Now, four of following are alike in a certain way, thus form a group. Which one does not belongs to that group? Very good, very good. So guys, D does not belong to that group, as you can see. How can we see this? C R E P C C. All are sitting at the corners, na? C is sitting in the corner, R is sitting at the corner, P is sitting in the corner, but D is not sitting in the corner. So that's why. I hope Deepak, you understood this thing. I hope Deepak, you understood this thing. Is it right? Yes, I understand. Who is this Pavan? I think Deepak, you have written. Pavan, you are 20 minutes late. Who is this Pavan? Deepak, who is this Pavan? So guys, this is the way we can solve LR questions, LR puzzle. Let me clear you the syllabus as well. मैं थोड़ा सा आप लोगों को syllabus भी दिखाता हूँ. As we have practiced this, we'll do lots of. You have written Deepak, P-A-V-A-N, you are 20 minutes late. You have written here. I don't know why. So guys, see, let me discuss about the syllabus that is very, very important for, see, LR. These things you must know while you are solving LRDI. ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा आनी चाहिए while you are solving LRDI. For example, sitting arrangement, as I made with the example, मैंने आपको example से दिखाया अभी. कॉम्प्लेक्स डेटा अरेंजमेंट पजल, मैंने आपको एग्जांपल से दिखाया अभी. मैचिंग पजल,
ये भी हम लोग करेंगे गाइज एक दो दिन में। टीम फॉर्मेशन पजल ये भी हम लोग एक दो दिन में करेंगे एवरीवन। रैंकिंग पजल ये मेरे स्पेशल क्लासेस में मैंने बहुत करवाए हैं, स्पेशल क्लासेस में बहुत करवाए हैं। देन गाइज क्वांटिटेटिव रीजनिंग आई हैव डन अलॉट। वेन डायग्राम भी हम लोग यहाँ पे यूट्यूब पे भी करेंगे, मेरी क्लासेस ओके दीपक ओके। सो गाइज यू कैन ऑल्सो ज्वाइन मी, लेट मी क्लियर यू वन थिंग। दिस वॉज द सिलेबस गाइज, दिस वॉज द मस्ट डू सिलेबस वेन यू आर प्रिपेयरिंग फॉर, वेन यू आर गोइंग फॉर कैट। दिस इज द मस्ट डू सिलेबस। मस्ट मतलब इतना तो आना चाहिए आप लोगों को, इतना तो आपको आना चाहिए। सेटिंग अरेंजमेंट आना चाहिए, कॉम्प्लेक्स डेटा अरेंजमेंट आना चाहिए, मैचिंग पजल आना चाहिए, टीम फॉर्मेशन, रैंकिंग पजल, इतना गाइज यू शुड नो एटलीस्ट, इतना आपको आना ही चाहिए। दिस इज 101% गारंटेड दैट यू शुड नो दिस, 101% गाइज, ठीक है। यू कैन ऑल्सो ज्वाइन माई स्पेशल क्लास, आप मेरे स्पेशल क्लास में भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, स्पेशल क्लास में जहाँ मैं आपको गाइड करूँगा, ठीक है। मैं LRDI के मॉक्स करवा रहा हूँ अभी, अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। यहाँ मैंने आपको कुछ चीज़ें दिखाई LR के लिए जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ मैं LR के क्वेश्चन करते समय आपको बिल्कुल गाइड करूँगा कि डू नॉट मेक अजम्पशन इन LR, कभी भी अजम्पशन, बच्चे हमेशा LR को ना अजम्पशन कर लेते हैं, ये कभी भी नहीं करिएगा। ऑलवेज वर्क थ्रू द ऑप्शन, हमेशा आप ऑप्शंस को देखें उसके बाद काम करने की कोशिश करें। यू विल एंजॉय दिस अलॉट, दिस इज अ वेरी वेरी इजी टॉपिक। LRDI इज वेरी इजी टॉपिक गाइस, वेरी इजी टॉपिक, लेट मी क्लियर यू वन थिंग, LRDI इज वेरी इजी टॉपिक, बहुत ही आसान टॉपिक है ये। दिस इज वेरी इजी टॉपिक, LR and DI, वेरी इजी टॉपिक। यू डोंट नीड टू, बस एक ही चीज यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, दैट यू शुड बी लॉजिकल। मैंने कहा है अगर आप 17 का क्वेश्चन देखेंगे, 18 का देखेंगे, 19 का देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि सिलेबस क्या था और पूछा क्या गया है, सिलेबस क्या था और पूछा क्या गया है। आई होप यू गाइज आर अंडरस्टैंडिंग माई एट वॉट आई एम सेइंग। सिलेबस डिफरेंट है, पूछा डिफरेंट गया है, ठीक है। तो मोर ओवर मैं इसमें आपको फिर एक चीज़ बोलूँगा कि ज़्यादा लॉजिकल हो जाए, ज़्यादा लॉजिकल हो जाए गाइज, मतलब यू शुड बी ज़्यादा लॉजिकल हो जाए। अगर आपको अनअकैडमी प्लस लेना है, इफ़ यू कैन गो फॉर अनअकैडमी प्लस, तो आप मेरा रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं, दैट इज agni.yt, agni.yt आप रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं और हम लोग मिलके कैट में 100% LRDI सेक्शन एज वेल एज इन क्वांट सेक्शन साथ में विल स्कोर 100% इन LRDI इन क्वांट, विल स्कोर 100% इन बोथ ऑफ द सेक्शंस। I hope, is it clear to all of you? Okay, so guys, this was how you usually, you can also come to my live classes on the Unacademy app. Okay, any doubts? If anyone is having any kind of doubt, they can ask. What we have done today, we have solved a question. हमने कुछ questions किए, साथ ही साथ हमने sitting के कुछ फंडा सीखे कि sitting का फंडा क्या है, एंड देन वी हैव डन विद दिस। ओके गाइज चलिए तो आगे चलते हैं। सो दिस वॉज माई क्लास, थैंक यू एवरी वन, थैंक यू गाइज फॉर कमिंग एंड ज्वाइनिंग मी, बाय एवरी वन। डोंट फॉरगेट टू यूज द रेफरल कोड agni.yt, ऑलवेज रिमेंबर, डोंट फॉरगेट टू यूज द रेफरल कोड agni.yt, ये कभी भी मत भूलिएगा रेफरल कोड यूज करना, agni.yt हमेशा यूज करिएगा। सर टाइम एंड डिस्टेंस, शिव शंकर पनित इज सेइंग टाइम एंड स्पीड डिस्टेंस, स्पीड डिस्टेंस क्वेश्चन, या देयर आर देयर, ओके दे मे आस्क प्लीज। ओके गाइज bye, take care, good night, see you very soon in the classes, bye everyone, let's crack it।
दीपक, वी विल टेक क्वेश्चन नेक्स्ट टाइम. जस्ट वेट फॉर माई सेशन दीपक, वी विल कम विद दैट. ओके दीपक, बाय.